अभी करता हूँ तो फिर यहाँ राइट यहाँ पे एलिफेंट है। पेंटिंग हो गई सन्नाटा हो रहा हाँ हो गया। इंडियन ऑयल वाला ले गए। हाँ ये खाली हो गया सब खाली हो रहा है। कहाँ जाएंगे कपिल हो गए झोपड़ी बना के रहेंगे। अब समझ में आएगा कि आप बाहर से अब झोपड़ी बना के घर में जाएंगे। हाँ वही हो गया यहाँ पे टाइगर जैक